अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज के व्लॉग की स्टार्टिंग मैं कर रही हूँ सुबह से। और सबसे पहले मैं बनाने लगी हूँ कैरेट जूस। ठीक है, उसे बनाना तो बहुत मुश्किल काम है, लेकिन पीना तो बहुत अच्छा है, पीने में बहुत अच्छा है, लेकिन उसे बनाना जो है ना बहुत मुश्किल काम है। और उसके बाद जो मशीन वगैरह धोनी होती है, मतलब सारा जो प्रोसेस होता है। तो अब व्लॉग को यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं और साथ साथ हम जूस बनाते हैं। चलिए जी गाइस, गाजर वगैरह मैंने काट लिया और एक मैंने बीटरूट भी काट लिया। और जैसे मेरे साथ कल हुआ था, मैंने वीडियो स्टार्ट की लेकिन वो स्टार्ट नहीं हुई, तब हम दोबारा बनाएंगे। ठीक है, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, मशीन वगैरह मैंने सारी क्लीन करके रख दिया और मेरा जूस मेरा वेट कर रहा है। अब मैं अपना जूस पीऊँगी और उसके बाद बाकी का आपको दिखाती हूँ कि आज मैंने क्या क्या करना है। मैं अपनी दोस्त को देने आई थी कड़ी। ठीक है, यहाँ मेरी चाय तो बच गई, बेचारी मेरी चाय बचा रही थी बार बार, लेकिन इस बेचारी की सारी चाय गिर गई और उसके फ़ोन के ऊपर भी गिर गई है गाइस। कोई बात नहीं यार, जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो क्या हो गया? सो गाइस, आज हम जा रहे हैं फातिमा के स्कूल, उसके बॉनफायर पे। ये टिकट मिला है, ये टिकट तुम्हारा एंट्री की टिकट है ये। हाँ, आप लोगों का भी बनना है। हमें वैसे देनी पड़ेंगे गाइस। चलो चले गाइस, अब हम आगे हैं और अब हम इंजॉय करेंगे फातिमा की हालांकि छोटी सी है लेकिन बहुत इसकी हीट है, बहुत ज़्यादा है। सो गाइस, अब फातिमा की टर्न है। करो, हो जाएगा। फोकस फोकस। ये So guys, अब फातिमा को प्राइज मिलेगा। वाओ, व्हाट इज दिस? वाओ, ब्यूटीफुल। बहुत ज़्यादा हमने एंजॉय कर लिया है। अब हम सोच रहे हैं कि हमें खाने को मिले। अब हम 2 चैलेंजेस करेंगे और फिर हम बोर्ड पे चल जाएंगे। मैं भी हूँ। बिना मुंडी के लड़की है एक हमारे साथ। चलो गाइस, चलते हैं। गाइस, फंक्शन यहाँ ख़त्म हो गया, अब हम निकल रहे हैं। अब हम जाएंगे ब्रॉडवे, वहाँ से हम कुछ खाएंगे क्योंकि हमें कुछ मिला नहीं यहाँ पे। सो गाइस, अभी हम आए हैं ब्रॉडवे खाना शाना खाने। जो मर्जी कर लो, एंड अप हमारा खाने पे ही आता है। तुमने तोड़ लिया? ये पहले भी टूटा ही है। गाइस, इसने तोड़ लिया। गाइस, इसने तोड़ लिया। तुम खेल नहीं रही हो? इधर देखो, मैं आपको प्ले एरिया दिखा के नहीं, जाओ। ये देखो, ये हमारा लाइक सिटिंग का एरिया, यहाँ हम खा सकते। और ये हमारी स्लाइड है। चलो चल के स्लाइड लेते हैं। अभी वाला भी लेते हैं। अब ये वाला लेते हैं। ये वाला भी ट्राई करते हैं। अब हम यहाँ हाउस जाते हैं। दो हाउस है, वन इज देयर एंड वन इज हियर। चलो दरवाजा बंद कर देते हैं। हेलो मैम, व्हाट यू नीड? चलो अंदर इस वाले में चले। अब क्यों आ गए? ओके, तो टूटा है तो दैट इज हार्ड। चलो बाहर निकलो। हेलो, वो देखो क्या कर रही है। लेट्स गो।
ऐसा कर सारा वीडियो अगर अच्छा हुआ तो हम दोनों ये कर लेते। चुप कर, इसी में से खा। नहीं नहीं, आप लोग करना होगा, आप लोग खुद का करना, वो चीज़ है, आप लोग खुद का करना। अच्छा चल बाय। गाइस की शक्ल देखो, अल्लाह माफ करे फातिमा। बिल दे दे। माया खाओ गाइस, अब हमने खाना खा लिया और अब हम घर जा रहे हैं। चलो चढ़ो ना, करते करते पकड़ लूंगी इसे, वहाँ से गिरोगे।